आपको क्या क्या करने में तकलीफ होती थी? जैसे झुकने में तकलीफ होती थी, ज़्यादा देर बैठ होता था, जब मेरे पेन होता था, चलता था जब दिक्कत होती थी, बहुत ज़्यादा लेटने बैठने तक में ही बहुत ज़्यादा दिक्कत थी मेरे। टेढ़ापन भी हो गया था क्या? टेढ़ापन हो गया था, पैरों में ही फर्क आ चुका था। अब सब ठीक लग रहा है? अब अल्लाह कितने को परसेंट ठीक लग रहा है? अब मुझे 99% बिल्कुल फिट हूँ। थैंक यू।